गुड आफ्टरनून रोहिज। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। लेट्स वेट फॉर 5 मिनट्स। ओके एंड देन विल स्टार्ट। सॉरी, जस्ट चेकिंग माय ईयरफोन्स, एम आई ऑडिबल? Yes. Okay. थैंक यू, थैंक यू। So guys, let's start. Okay, I can't keep waiting for everyone. Let me know when you guys can see my screen. Okay. We can see, sir. Great. Everyone can see the screen. Let's first do one thing. I usually don't do this, but let's just do it. Since there are a few people who are new. You see, this is the list of green list that we had last week. Okay. Now, if we just let's see how has been the performance over the week. There's a weekly chart. Almost any of, you know, this green stocks you would have bought, apart from, I guess, one or two stocks, you would have made money, good money. Any of them is. Okay, so this is how you can see, you know, this is the green list, how it has performed. Similarly, there are certain stocks which we gave for sell, stocks and indices. Nifty was something which we changed our view midweek and then we went long. So we are already long on Nifty. Bank Nifty, the view was to go short and has performed very well. As for the view, same with finance. There are certain shorts on banks, Axis Bank, we gave short call, HDFC Bank was a short call, ICICI was a short call. Similarly, these are two which we gave that sideways. And if you see even the candles have formed sideways. So that has been the accuracy of our discussion. It was even you see metals, that's the same. So follow this list very carefully, guys. Whatever stocks which are suggested here, okay. Go ahead and trade on them as per how they have been suggested. Okay. Anyone, any queries or any doubt until here on anything that I have been saying? Any comments? Good. So see, it's very easy for anyone to make one and a half, like if you guys just follow what is being discussed in the webinars.
You just wait for, buy call, sell call, stop loss, target type of things. Then it would become very difficult because that's not what I do and that's not the way I prefer trading. Yeah. So let's go ahead and start with our usual thing. So let's see what happened in the US market. So last week we discussed ki two things can happen. Either US market, if it has bottomed out, it will fall down, which has not happened, or it will continue to go up, which is more likely the scenario that is forming. And seems like it is the fifth wave in which US market has. So the US market, looking at the US market, what idea we are getting that the market looks to be bullish, it has more legs, and coming week should be positive. That is the message I'm getting from here, from looking at the US chart. Now, if I look at European market, very similar chart. So had there been any kind of, reversal here, I would have looked at shorting. But if you see, even near the, this was the supply zone which we discussed last week, even near the supply zone, instead of selling off, market has seen buying, even volumes have been very good. So even the European market looks very good, okay, and confirms our outlook stating of being long, okay. So both US market, European market, if you see, the message that we are getting is that we should be long, market should do good. Now let's look at the dollar index. Okay, this is the only thing which is not conforming with our view of long. Okay, now two things, guys. See, this whole week we saw a lot of choppiness. Okay, and banks you saw underperform. So it's usually the banks which get impacted by dollar mostly, and since banks form the major chunk of our market, that is the reason our market performs poorly if dollars goes up. Okay, now the thing is this area where US dollar has closed last week is a very strong supply zone. Okay, has been tested almost many times here. If you can see, when it fell from here, then it went this down, was tested here, almost 1, 2, 3, 4, almost 1, 2 months has been tested here, and now it is near the top of this supply zone. Now in this week becomes very crucial. If dollar index continues to rise, in that case we will see further selling in our markets. But, and which is looking as the most possible scenario, though this candle is very strong, I am expecting now the dollar index to reverse from here. Jitna isko badhna tha badh chuka. Now the expectation is it should fall from here. And now that it will fall from here, that is the reason, and combined with what outlook and why I'm able to say I'm expecting it to fall. Because both markets, US and European markets, are looking very good. Now, if dollar continues to rise, okay, for US it is good, but European market will not do good. But even the European market looks like it should do good. It also looks bullish. So that gives me kind of a insight ki maybe this, run up in dollar index is something overdone and now it should fall. Okay, so going forward in this week, I am expecting this dollar index to fall, and with its fall, what it will bring, a good up move in equity market. So that is the outlook. Okay. Now, if starts closing, and like we have this, it starts closing above 95 levels, 95.2 levels, that's when we will start to look at, shorting opportunities. So the dollar index on a daily chart should not close above this line. Hold on, let me try it. Somewhere around 95.3, should not close above 95.3 on
this daily chart. I am putting an alert on this. Okay. So if it starts closing off this line, then I'll start to worry about a down move and I'll start looking at shorting opportunities. But looking at how US market and European market is positioned, the likelihood of dollar to come down from here is more than it starting to cross. Okay. Now let's look at gold. What is happening? So even if you see gold, gold is also very similar. So both dollar index, both gold, both of these indicators are at their very strong supply zone. Okay. So going this week becomes very crucial. If both of them continue to go up, then our markets are in a trouble, guys. But the expectation mostly is that this supply zone should act strong and both of them should start falling from it. So even on gold, the outlook is ki is week hame milega dekhne ko ek badhiya fall. That is the expectation even on gold. Okay. Ki gold mein bhi yahan se reversal dekhne ko mile. And because of that, again, that will be something which will help our markets to go up. Crude bhi thoda dekh lete hain. Crude also looks like its down move is almost complete. One more bar can come. So one last week also we discussed, we said kya ek aur bar bacha hua hai. Abhi thoda lag raha hai ki ek hafte aur sideways to down move rahega crude mein before going up. So crude again will be something which might go a bit down this week. So what abhi tak kya outlook samajh mein aaya ki US market looks bullish. Okay, European market looks bullish. Dollar index is bullish, but I'm expecting it to go down. I'm expecting gold to go down. Crude, I'm expecting to be sideways to down. Okay, 8 minutes. Let me do one thing. Unplug all systems. Cut time. Okay. So outlook for equity market remains to be positive for this week with the fact that both dollar index and gold, they now start declining. If this doesn't happen, then this outlook of, you know, the positive outlook, then it remains cancelled. Okay. The positive outlook is only if this two starts coming down, which is the expectation. That's what I'm expecting. अभी तक गाइस कोई क्वेश्चन यहां तक क्लियर है? क्लियर है. चलो तो अब अपना मार्केट देखते हैं. अब आते हैं देखो निफ्टी पे. सर निफ्टी ने तो करेक्शन दिया. ये इसका हमारा हमने एक्सपेक्ट किया था कि यहां तक आएगी 17400 का जो डिमांड जोन था वहां तक आई, बट आई नहीं एक्चुअली. यहीं से इसने रिवर्स कर लिया. ओके, नाउ दिस कैंडल इज लुकिंग वेरी गुड. द ओनली प्रॉब्लम दैट आई हैव विद निफ्टी दैट अनलेस एंड अंटिल निफ्टी क्लोजेस अबव यू नो 18400, अनलेस एंड अंटिल क्लोज अबव 18400 और 18350, आई विल नॉट गेट द कॉन्फिडेंस टू गो long massively. I'm still long, but I'm not long like I have, like agar main 10 lakh ka position leta tha to abhi main sirf 2 lakh ka position 3 lakh ka position leke baitha. Okay, so I am long because technically it is looking good, but unless it closes above 18350, I am not getting that confidence to go long and go all in type of trade. Okay, because still it can happen. Okay, still it can happen ki Nifty ye ek three way pattern mein decline karke yahan tak aa jaye. Ha, ab agar mere ko ye 17400 pe milta reversal na, main all in types ka long ho jata yahan pe. If 17400 se reverse karta, I would have gone all in types long, matlab jitna zyada se zyada paisa dal le. But yahan pe kya hai ki there is still a possibility ki Nifty yahan se, matlab you know, 300 तक जाए, 18300 तक जाए और वापस गिर के 17400 आ जाए.
very much possible. And that is the reason I am long, but I am also cautious. I will be hedged or I am taking a small position. The moment it starts closing above within 350, that's when I will be adding on to my longs for a target of 19,200. Okay, बट जब तक 18,400 के ऊपर डेली चार्ट पे क्लोजिंग नहीं आती है हाँ भी दे रहा हूँ तब तक जब तक नहीं 18,400 के ऊपर क्लोजिंग नहीं आती 350 के ऊपर तब तक आई विल बी अ बिट कॉशियस ऑन माय लॉन्ग्स. ओके तो दैट इज द मैसेज. बट या स्टिल वी आर ऑलरेडी लॉन्ग ऑन निफ्टी एंड वी विल कंटिन्यू टू होल्ड आवर लॉन्ग पोजीशन. ओके नाउ व्हाई एम आई सेइंग वी शुड बी लॉन्ग ऑन निफ्टी बिकॉज ऑफ बैंक्स. ओके सो दिस इज द रीजन आई एम स्टिल लॉन्ग ऑन निफ्टी बिकॉज इफ यू सी बैंक्स थ्री वेव करेक्शन इज looks like it's completed. The completion is being supported by this major trend line which we discussed last week. Okay, plus apart from this, if we also see it is in a nearest demand zone, so there are two factors which is telling me that banks have a very strong support now. They are at a very strong support and a further fall might not be possible. Okay, a further fall is kind of ruled out. That is the reason I'm expecting a bounce back. And since banks form a major crunch of our market, that's why I'm expecting Nifty to continue to go up. Now see, देखो ये एकदम पजल के जैसे है. पजल में क्या होता है कि कभी एक चीज नहीं समझ में आ रही है तो आप दूसरी जगह से क्लू उठाते हो कि हाँ ये अगर हो रहा है तो ये तो होना ही चाहिए. सिमिलर सा कॉन्सेप्ट है. अब जैसे अगर डॉलर इंडेक्स गोल्ड का चार्ट देखो तो देख के तो यही लग रहा है कि दोनों बुलिश हैं. बट क्या है कि दोनों के दोनों अपने सप्लाई जोन में हैं. ठीक है, अब नॉर्मली अगर बाकी फैक्टर्स हटा दो तो नथिंग टेल्स मी कि हाँ डॉलर या गोल्ड को गिरना चाहिए. बट क्योंकि यूएस मार्केट इज लुकिंग गुड, जर्मन मार्केट इज लुकिंग गुड, यहाँ पे लुक्स लाइक बैंक्स आर एट अ वेरी स्ट्रांग सपोर्ट, निफ्टी हैज ऑलरेडी गिवन अ रिवर्सल, सो इट एवरीथिंग एल्स इज लुकिंग पॉजिटिव. तो ऑब्वियस सी बात है कि वो दोनों को गिरना फिर पड़ेगा, नहीं तो फिर दोनों तो एक साथ नहीं हो सकता, वो भी बढ़ते रहे ये भी बढ़ता रहे. ठीक है, सो दैट इज वाई आई एम सेइंग कि हाँ वो दोनों गिरेंगे और यहाँ हम ऊपर जाएंगे. ओके सो इट्स जस्ट लाइक अ पजल. इफ यू डोंट गेट समथिंग सॉल्व हियर यू यूज अदर क्लूज टू यू नो फाइंड वॉट इज द मोस्ट लॉजिकल आर्ग्यूमेंट. सो दिस वीक गोइंग फॉरवर्ड is going to belong to banks, what I feel. Okay, ये last week ही हमने एक discuss किया था कि जब तक इसके नीचे नहीं जाता, you'll not go short. You'll go short once this breaks this red line, which we bought put option, आप लोगों को याद होगा. मिड वीक हमने पुट ऑप्शन खरीदे 2 बार 3 बार, बहुत अगर अच्छे पैसे भी बने उसमें. ठीक है, अब लॉन्ग लेने का टाइम आ गया है बैंक्स में. ठीक है, आई एम ऑलरेडी लॉन्ग. ओके यू गाइस कैन ऑल्सो नाउ स्टार्ट लुकिंग. अगर आप ध्यान दोगे तो ये सब चीजें आप खुद ही समझ जाओगे. ऑलरेडी जब इसने रिवर्सल लिया इस लाइन से ब्लू वाली, पीपल शुड हैव ऑलरेडी टेकन लॉन्ग पोजीशन. बट एनीवे ठीक है, दोज आर न्यू फॉर देम. सो ये अब ऑन बैंक्स दिस वीक आई एम एक्सपेक्टिंग बैंक्स टू कंटिन्यू टू डू गुड. आई एम एक्सपेक्टिंग अ टारगेट ऑफ समवेयर अराउंड 42,000 टू 45,000 ऑन बैंक निफ्टी नाउ. If we start seeing Bank Nifty to close above 40,000 on daily chart, okay, so banks would be a sector which will be in focus for longs this week. ठीक है, अब ये ऑटो देखते हैं. बट सर 1 मिनट, ऑन बैंक निफ्टी यू कैन बाय फ्यूचर फॉर दिसंबर फॉर दैट You can buy anything when December future, you buy January, you can buy whatever you want, you can और get. नहीं जस्ट फॉर सिचुएशन पर्सपेक्टिव कि अभी यू स्टिल नीड टू कवर 1200 पॉइंट्स सो बिकॉज़ यू विल बी मोर बुलिश ऑन 44,000 राइट सो एंड See, 1200 you पॉइंट्स इन ए should, वीक इज no. See, you should have the conviction. If you buy December future, and दो हफ्ते बैंक निफ्टी कुछ करती नहीं है, and then you go and sell it off, then there is no point buying. Depends on what type of trader you are, how much is your conviction. If you can buy and hold something for 2 months, then yeah, go ahead. You should buy it in December future. But if you are a person who looks for quick results,
In that case, it's better to buy near month future, right? So that depends And on again, you your have to hedge trading it with personality. OTM. You will advise hedging also in this? Banks definitely, see, again, hedging depends on where you buy. Okay. Where have you bought from there? Now, for example, here in banks, this is the line I said that this is the support line. Okay. Correct. So around 38,300, 38,400 was the stop, will be stop loss, 38,300, 38,200. I have Okay. bought around 38,500. Okay. Okay. So that is around 200 रुपये मेरा स्टॉप लॉस है. सो आई हैव नॉट हेज्ड. ओके ओके ओके, आई एम ओके 200 रुपये का स्टॉप लॉस लेके. ठीक है, 2,000 क्वांटिटी है, 2 लाख रुपये का लॉस है, ज्यादा ज्यादा, राइट. नाउ इफ करेक्ट यू बाय टुमारो एंड से कल गैप अप हो गया, 39,000 पे खुलता है, 39,200 पे खुलता है. ओके, नाउ एट स्टॉप लॉस पड़ उनतालीस हजार जाएगा दो छह सौ सौ रुपये ऑब्वियसली में फॉर यू 1,000 रुपये का करीब हो जाएगा. 39,200, 39,300 पे योर स्टॉप लॉस 1,000 पॉइंट का. ठीक है, सो इधर यू बाई देन इन स्मॉल क्वांटिटी, ओके, एज पर योर स्टॉप लॉस, और इधर यू वेट फॉर इट टू कम डाउन एंड देन बाई. सो दैट डिपेंड्स ऑन योर रिस्क एंटायरली. ओके, और यू कैन इधर यू कैन जस्ट, इफ यू फील लाइक नहीं यार इधर मिस हो जाएगा मुझसे, तो हेज कर लो. ठीक है, ओके सो दैट डिपेंड्स ठीक है एंटायरली ऑन योर रिस्क एपेटाइट, हेजिंग नॉट हेजिंग, ऑल दोस थिंग्स. एनीवे, लेट्स टॉक अबाउट ऑटो. सो ऑटोज वॉज अनदर सेक्टर विच वॉज सजेस्टेड टू बी लॉन्ग लास्ट वीक, लुक्स गुड स्टिल. ओके, एंड दिस वीक ऑल्सो आई डोंट सी एनी काइंड ऑफ रिस्क हियर. ओके, देर इज अ बिट ऑफ सेलिंग विच वी हैव सीन हियर. सो देर आर टू थिंग्स, इन केस इट फॉल्स यू विल लुक टू बाई इट समवेयर नियर 11,500 लेवल्स. ओके, बट looks very difficult that it will fall because all the bigger components will look at each of the auto stocks and see. But mostly on autos also, I don't see any reason for me to go bearish apart from one stock, which is TVS Motors. Okay, TVS Motor is the only stock which might fall a bit, okay, in this week, and that will be an opportunity to buy. It won't be an opportunity to sell. Okay, don't go and short TVS Motor, but it is a stock in auto pack which might fall a bit in this week and can give us another entry opportunity. Okay, but overall the index कुछ भी गलत नहीं, हमने बाई कॉल यहीं पे दिया था जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ था, तब से अच्छे पैसे बने. कंटिन्यू टू होल्ड ऑटोज, विल लुक एट स्टॉक स्पेसिफिकली टू सी विच वन वी कैन बाई होल्ड. देर आर ऑलरेडी मेनी ऑटो स्टॉक्स विच वी आर ऑलरेडी इन M&M, TVS एंड ऑल. ठीक है, तो TVS में तो ऐसे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो चुका है, एग्जिट हो चुके हैं. नाउ आई एम लुकिंग TVS and I feel like it might fall a bit more and then we'll again re-enter. Okay, other stocks like M&M and all we are already long. Continue to hold your longs. We'll discuss them today also. Okay, but yeah, this sector looks good. Okay, might be a little bit of consolidation, but nothing negative on the sector. Now, if you look at finance, just like banks, if you see finance exactly at its support. Okay, and looking at how Bank Nifty is, Bank Nifty has major support. Looks like if it goes up, it will pull with it all the financial stocks also. So again, finance is another sector which will be a buy for this week. Okay, and we'll start to look at opportunities in finance. बड़े दिनों बाद banks और finance में खरीदारी करने वाले हैं. FMCG. तो FMCG में हमने लास्ट टू लास्ट वीक डाबर में हमने लॉन्ग लिया था, अच्छा पैसा बना. वी कंटिन्यूड विद दैट. इस वीक में वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ, वी एग्जिटेड. बट इफ यू सी द सेक्टर अगेन, इस सेक्टर में भी मुझे कुछ भी लाइक नथिंग नेगेटिव. ओके, ऊपर ही जाने जैसे, इसमें ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है कि हाँ ये दिस शुड फॉल. ओके, सो अगेन दिस सेक्टर ऑल्सो लुकिंग एट इट, अच्छा खासा रिवर्सल मिला है इसको ट्रेंड लाइन सपोर्ट से, लुक्स पॉजिटिव. आईटी देखते हैं अगेन. आईटी में भी अगर देखो कहीं से कुछ भी, इनफैक्ट लास्ट वीक जो हमारा ग्रीन लिस्ट था उसमें सबसे ज्यादा गेनर्स अगर देखो ऑलमोस्ट आईटी पैक के काफी, LTTS, LTI, आपका ये माइंडट्री एंड ऑल, दोज हैव बीन द बिगेस्ट गेनर्स. दिस सेक्टर ऑल्सो स्टिल द आउटलुक लुक्स वेरी पॉजिटिव. लास्ट वीक भी हम लॉन्ग थे, विल कंटिन्यू टू बी लॉन्ग. ओके, अब
तो वो वीक्स अगर लॉन्ग हैं, तो जो लोग नए आए हैं उनको पॉसिबली दे विल नॉट गेट अ चांस इन एनी ट्रेड, ओके, टू गेट अ न्यू ट्रेड एंड गेट न्यू लॉन्ग. लेकिन जो पुराने लोग हैं, दे कैन कंटिन्यू होल्डिंग देयर लॉन्ग पोजिशन, ओके, बिकॉज दिस ट्रेड इज रनिंग सिंस पास्ट 2 वीक्स. ठीक है, मीडिया हमने लॉन्ग दिया था, बट दैट लॉन्ग डिडंट वर्क आउट दिस वीक, ओके, ये वीक उस वर्कआउट नहीं हुआ. हाई बना था, बट उसके बाद वापस ऑलमोस्ट लास्ट वीक के लेवल पे ही क्लोजिंग हुई एक तरह से देखो. बट आफ्टर दिस क्लोजिंग, नाउ देखो, अब दो चीजें हो सकती हैं यहाँ से. अगर ये फ्लैट फॉर्मेशन होने वाला है, देन दिस कैन फॉल टू, दिस फॉल कैन कंटिन्यू टू 10 लेवल, और अगर ये करेक्शन खत्म हो गया, देन यू स्टार्ट सीइंग, यू नो, एन अप मूव फ्रॉम डायरेक्टली फ्रॉम हियर. ठीक है, तो दो सिनेरियो है, स्क्रीन कर देते हैं. ठीक है, एक सिनेरियो है कि अभी करेक्शन खत्म नहीं हुआ है, देन इट विल कम डाउन एंड देन इट विल गो अप फ्रॉम हियर, ओके, आफ्टर टेस्टिंग प्रीवियस लो. ठीक है, जस्ट दूसरा सिनेरियो है कि हाँ, हो चुका करेक्शन जितना होना था, इट्स नॉट अ फ्लैट फॉर्मेशन, ओके, इन दैट केस इट शुड स्टार्ट गोइंग अप दिस वीक इटसेल्फ. सो अब मीडिया में ट्रेडिंग कैसे होगी? ट्रेडिंग ऐसे होगी कि आई विल सजेस्ट टू गो लॉन्ग विथ ए स्टॉप लॉस ऑफ लास्ट वीक्स लो. ओके, सो लास्ट वीक का जो लो है, दैट इज माय स्टॉप लॉस इन मीडिया सेक्टर, एंड आई विल गो लॉन्ग. ओके, इफ दिस लो डजेंट, इफ देर इज नो क्लोजिंग बिलो दिस लो ऑन अ डेली चार्ट, I'll continue to hold my longs for a big up move. Okay. And if it closes below that, then the next time I'll look to buy only near the previous low. Right. So that is the outlook on media. So still, my bias will mostly be on the long side, mainly because overall market looks positive. So why should I look at shorting something? Okay. Metals again, still for this week. My outlook still on metals remains sideways to upwards. Upwards mainly क्यों? क्योंकि market outlook is positive. Okay, whole rest of the market looks positive. That's why metals might also perform well. But still, for me, I'll put it in the sideways zone and I'll look to avoid because there are essentially no triggers still. ठीक है? Pharma, pharma, technical buy. Still, again. Again, why? Because rest of the sector looks good. So pharma being at a very strong support, we can see a bounce back and we can see a buy. Already there were few pharma stocks in our portfolio, which were buy calls given last week. Apollo Hospital, Cipla, and Cipla went up, again came down. Apollo Hospital gave good returns. Okay, already. So pharma is again one sector where we might look to buy only from risk reward perspective. Okay, फिर रियलिटी देखो, लुक्स वेरी गुड. सो रियलिटी स्टॉक्स अगेन लुक, दे लुक लाइक अनलेस दे ब्रेक लास्ट वीक लो, अनलेस रियलिटी स्टॉक यहाँ पे जब तक लास्ट वीक का लो सेफ है, आई डोंट सी एनी रीजन व्हाई दीज स्टॉक्स शुड नॉट गो अप. सो ये आपका करेक्शन हो गया एंड नाउ दे शुड स्टार्ट मूविंग अप. सो नेक्स्ट लेग ऑफ अप मूव्स. सो outlook on all sectors apart from metals is positive. Even metals is positive only. ठीक है, ना, सब पॉजिटिव है तो ऑब्वियसली यार निफ्टी बहुत अच्छा करने वाली है, क्योंकि आई डोंट सी एनी रीजन व्हाई बैंक्स नेगेटिव. ऑटो में थोड़ा आप बोल सकते हो साइडवेज जस्ट बिकॉज देयर वाज अ सेलिंग, बट ये भी मैं क्यों नहीं साइडवेज बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो पूरा आपको ये कैंडल दिख रहा है, दैट इज ओनली कॉज ऑफ टीवीएस मोटर, कॉज ऑफ वन स्टॉक, नॉट बिकॉज देयर वॉज अ सेक्टर वाइज सेलिंग. सो बिकॉज ऑफ वन स्टॉक जिसमें काफी सेलिंग टॉप से हुई है, दैट्स व्हाई वी सी दिस काइंड ऑफ कैंडल हियर, एंड दैट्स व्हाई आई एम स्टिल नॉट सेइंग कि ऑटोज में आई विल बी नेगेटिव. एल्स अगर सेक्टर वाइज सेलिंग होती तो मैं बोलता अभी कि हाँ, ऑटोज में भी नेगेटिव आउटलुक रहेगा, बट ऑटोज में भी जस्ट लाइक मेटल्स एक तरह से देखो तो साइडवाइज टू अपवर्ड्स. फाइनेंस ट्रमेंडसली पॉजिटिव, FMCG पॉजिटिव, IT पॉजिटिव, मीडिया पॉजिटिव, फार्मा टेक्निकली पॉजिटिव जस्ट बिकॉज ऑफ गुड रिस्क रिवॉर्ड, नथिंग एल्स. बाकी फार्मा में कुछ वैसे देख लेने लायक देखते हैं कि नहीं है. ठीक है, रियलिटी वेरी पॉजिटिव.
So three sectors which I'm very positive on this week are reality, finance, and banks. These will be the three sectors I am very positive on this week. Mildly positive will be IT, auto, take FMCG, media, metal, a bit confusing, and pharma, just a technical one. Okay, so this is the outlook on sectors. Any questions, guys, on any of the sectors or global outlook? Sir, if this dollar thing continues to go up And and gold then this continues to outlook go is up, wrong. Then this outlook is anyway, wrong. usme the most affected factor will be what? Finance and IT then? Exactly. If dollar starts going up, the worst sector will become finance. So in that case, जो हम अभी हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सपोर्ट से बाउंस करें, राइट? Absolutely. दैट इज एक्सपेक्टेशन. बट एंड द एक्सपेक्टेशन ऑन द अदर साइड इज जस्ट वेरी सिंपल. एंड वो जैसे सपोर्ट पे रेजिस्टेंस पे, और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं गिरेगा रेजिस्टेंस से. तो अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो ये भी सपोर्ट को ब्रेक करेगा, ठीक है? तो ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जाता है तो ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे आता रहेगा, तो दैट एग्जैक्टली उल्टा हो जाएगा. ओके, गॉट इट. एनीवन, एनी क्वेरी, सब कोई डाउट हो तो आप पूछ लो. तो यूजुअली आशुतोष, ऑन या ऑन स्वप्न? मंडे यूएस मार्केट, अपने टाइम पे यूएस मार्केट चालू नहीं है. ओके, सो बट वी विल टेक नंबर फ्रॉम फ्राइडे टिल फ्राइडे यूएस नहीं तो मार्केट. डॉलर इंडेक्स चलता है सुबह से, जैसे ही जापानीज मार्केट खुलता है डॉलर इंडेक्स शुरू हो जाता है. ओके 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 इट इज ट्रेडेड एवरीवेयर एंड दिस इज इंडेक्स, सी इट इज नॉट ट्रेडेबल थिंग. जस्ट लाइक निफ्टी है ना, वैसे ही डॉलर इंडेक्स है. ओके, इट्स नॉट ट्रेडेड, बट इंडेक्स की रीडिंग आपको जैसे जापान मार्केट खुलेगा मिलना शुरू हो जाता है, गोल्ड आपको पता चल जाता है. तो दीज थिंग्स आर ट्रेडेड एवरीवेयर. ओके. एनीवन, चलो गाइस, देन वी विल डू वन थिंग, लेट्स टेक अ ब्रेक ऑफ 10 मिनट्स. डाउट एंड हाँ बोलो. सर, जैसे कि ये आउटलुक जैसे अपोजिट हो जाता है तो क्या हमें, हम लोग को अपना आई स्ट्रेटेजी एनी वे चेंज कर अपडेट लेना यार, चाहिए? आई विल अपडेट. सी, अगर मैं देखता हूँ कि ये ब्रेक करके निकलता है तो एनी वे आई विल अपडेट यू गाइस. नहीं, सर मेरा पूछने का मतलब है कि अगर ब्रेक कर जाता है तो क्या हम लोग को अपना व्यू चेंज करके दूसरा स्ट्रेटेजी, मतलब डाउनसाइड के लिए देखना चाहिए कि अवॉइड करना चाहिए? इट्स नॉट एज डायरेक्ट कि अगर ये ब्रेक हो गया ठीक है, से कल को ये ब्रेक करके ऊपर आ जाता है, डजंट मीन कि आई विल गो एंड शॉर्ट बैंक निफ्टी. इफ इट ब्रेक्स एंड गोज अबव, आई विल स्टिल वेट कि बैंक निफ्टी ऑल्सो ब्रेक्स इट्स सपोर्ट. अगर बैंक निफ्टी तभी भी अपना सपोर्ट नहीं ब्रेक करती तो वाई विल आई माइट एग्जिट बैंक निफ्टी लॉन्ग ट्रेड. ओके, बट आई विल यस नॉट टेक अ शॉर्ट पोजिशन. ओके सर, आई टेक अ शॉर्ट पोजिशन ओनली इफ दिस ब्रेक्स ऑल्सो इट्स सपोर्ट, राइट? यस सर, ठीक है, ठीक है सो सर, गाइस 10 मिनट ब्रेक लेते हैं, 4:15 बजे मिलते हैं, ठीक है? एंड देन वी विल गो थ्रू ईच ऑफ द स्टॉक्स, सारे एक एक स्टॉक्स बैठ के देखते हैं कि किसको खरीदना है, किसको नहीं खरीदना है, बेचना है, क्या करना है. ओके, तो लेट्स मीट इन 10 मिनट्स.
हेलो गाइस, सॉरी फॉर 2 मिनट्स डिले. एवरीवन इज बैक. यस सर. यस सर. चलो तो आज बैंक से ही स्टार्ट करते हैं. ठीक है, अच्छा पैसा बनेगा बैंक से. ओके, सो एयू बैंक. अगर मैं एयू बैंक देखूं, स्टिल अ लिटिल बिट ऑफ करेक्शन कैन कम, सो लेट्स अवॉइड दिस वन. एक्सिस बैंक में वी गेव अ स्टार्ट लास्ट वीक, वर्क्ड फैंटास्टिकली. नाउ इफ यू सी एक्सिस बैंक, दिस इज द डिमांड जोन वेयर इट इज लाइंग डाउन. सो Axis Bank will be a buy with a stop of 710. Okay, so इसको कैसे ट्रेड करना है? अभी कितने पे है? 736. 16 रुपए का स्टॉप लॉस है इसमें, राइट? नहीं, 26 रुपए का इसमें करीब स्टॉप लॉस है. तो मंडे मॉर्निंग अगर खुलता है, ठीक है, सो buy one lot, hold it. If it comes down near 710, add one more lot. Okay, but buy Axis Bank looks good. Okay, Bandhan Bank, again another trade which we can take. Take a long position in Bandhan also. बढ़िया reversal दिया है. ये हमारा trend line था, उसको break किया. ठीक है, हमने यहाँ पे buy किया था, पैसे बने थे. उसके बाद trailing stop loss hit हुआ, नीचे आया. फिर इसने यहाँ पे लास्ट वीक बाई दिया था, वाज अ बाई कंटिन्यू टू होल्ड. जिन लोगों ने बंधन खरीद रखा है ऑलरेडी, कंटिन्यू होल्डिंग. न्यू पीपल कैन आल्सो बाई. ओके, बंधन कैन बी बॉट विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 300 के आसपास का स्टॉप लॉस लेके. 10 रुपए का स्टॉप लॉस है. बंधन बैंक इज आल्सो गुड. ओके, बैंक ऑफ बड़ौदा इज आल्सो लुकिंग गुड. बट गाइस देखो, एक चीज ध्यान देना. दिस वीक I am expecting good up move in private banks. जो public sector banks है ना, they have already run up a lot. Can Bank, okay, Bank of Baroda and all, they have run up a lot already. So my focus will be mainly on the private sector bank, less on the public sector. So like Bank of Baroda looks good, but I still not keep it in our buy list. One more reason is if you see, selling was also very heavy in this zone. This is a very strong supply zone. इस पे बाई हुआ, ये बाई कॉल मैंने आप लोगों को दी भी नहीं थी बाई जगह. ठीक है, तो आई एक्चुअली हैड बॉट इट. मैंने बाई किया था इसके ऊपर जब वो गया था लास्ट वीक, फिर ऊपर गया, नीचे आया, तो मेरा ट्रेड स्टॉप लॉस हिट हुआ एंड आई एग्जिट है. ओके, बट देन आई सी दैट द वॉल्यूम इज वेरी हाई, दैट्स व्हाई आई अवॉइड और इट विल बी लोअर इन माई पैकिंग ऑर्डर. द ओनली थिंग गुड इज विद बैंक ऑफ बड़ौदा क्या है कि इसका स्टॉप लॉस छोटा है. अगर आप खरीदते हो तो आप आराम से 99 का स्टॉप लॉस डाल के यू कैन बाय. सो 2 रुपए का स्टॉप लॉस है. ओके, इफ यू कैन मैनेज दैट देन दिस इज आल्सो अ वेरी गुड बाय. ओके, सो आई विल कीप इट, बट स्टिल आई विल फोकस मोर ऑन एक्सिस बैंक. एक्सिस बैंक इज अ बेटर बाय. ठीक है, फेड बैंक इज आल्सो अ बाय विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 96. ओके, ऑलमोस्ट ऑल द बैंक्स विल बी बाय. HDFC, अगर बैंक निफ्टी को ऊपर जाना है तो बिना HDFC को ऊपर नहीं जा सकती. लेकिन HDFC बैंक में एक दिक्कत क्या है कि इट हैज नॉट शोन मी एनी रिवर्सल एज ऑफ नाउ, सिमिलर टू एक्सिस बैंक. एक्सिस बैंक ने भी कोई रिवर्सल नहीं दिया. तो बस एक्सिस बैंक में फायदा क्या है कि जो डिमांड जोन है, इट्स ऑलमोस्ट नियर द डिमांड जोन. दैट्स व्हाई आई एम स्टिल सेइंग कि हाँ, कल जाओ 736 पे मिले तो खरीद लो, नीचे आए तो भले एक लॉट और खरीद लो. ओके, एंड पीपल हु कैनॉट बाई मल्टीपल लॉट्स, फॉर देम द बेटर आइडिया विल बी कि वेट करो. ठीक है, 720 इसके आसपास है तब खरीदो. ठीक है, एचडीएफसी बैंक में सिमिलरली क्या है कि लेट्स वेट फॉर अ रिवर्सल टू कम. एक रिवर्सल अगर आता है देन वी विल बाय. ओके, सो आई एम स्टिल नॉट पुटिंग इट इन द बाय लिस्ट. लेट वन रिवर्सल कम. आई एम एक्सपेक्टिंग एचडीएफसी बैंक टू गो नियर दिस जोन फर्स्ट. पहले 1520-25 के पास आएगा, उसके बाद ही मुझे लगता है कि इसमें रिवर्सल आएगा. सो जहां तक मुझे लग रहा है कि कल एक बढ़िया हमें गैप डाउन मिल सकता है जिसमें हम
खरीदने की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो जो अगर 1520-25 के पास आता है देन वी विल बाय। ओके, तो इसको भी कंडीशनल में रखते हैं। ICICI बैंक ऑलमोस्ट गैप इज फिल्ड अगेन। ICICI बैंक विल बी ए बाई विथ अ स्टॉप ऑफ 740। ओके, लुक टू बाई इट समवेयर अराउंड 760। ओके, लेट मी पुट अ अलर्ट एट 760 के आसपास। ओके, 760-765। ओके, दैट वुड बी द लेवल वेयर आई विल बी लुकिंग टू बाई, 760-765 के आसपास। मैंने ये मैं आप लोगों को ट्रेड दूंगा, अगर खुद से नहीं लेना है मतलब मैं आई लेने में गिव यू द पॉइंट ऑन ICICI को, मुझे भी खरीदना है तो जब मैं खरीदूंगा आई विल गिव यू गाइस व्हेन टू बाय। सर ये फ्यूचर ऑप्शन, ये ऑप्शंस हैं या फिर हम ट्रेड की बात करें स्टॉक की? फ्यूचर, फ्यूचर शेयर्स, एवरीथिंग इज फ्यूचर, डोंट बाय ऑप्शंस। ओके ओके, इन द सेन बैंक बहुत अच्छा फॉल आया बोले, लेकिन स्टिल अ बाय। ओके, व्हाई? बिकॉज़ यू सी दिस इज द डिमांड जोन। Okay, now the only thing which is remaining for this one is isme ek aana chahiye reversal. Let it show reversal. The moment it shows reversal, it's a buy. Ab dekho, wait karna padta hai, patience rehna zaruri hai. Sunday hai aaj, market aaj band hai, theek hai. Aaj agar market band hai to obviously it's not possible ki turant abhi ja ke khareed lo. Kal market kahan khule to hamare paas ek plan rehna chahiye khareedne ka. ये नहीं कि मार्केट खुला कहीं भी खुला करी लो। सो ये जितने भी एक्सेस हो गया आपका, ठीक है, बंधन हो गया, फेड बैंक हो गया, ठीक है, इनफैक्ट HDFC या इंडस इंडिया ICICI बैंक, ये सारे बाई हैं, लेकिन थोड़ा वेट करो कि अगर गैप डाउन हो देन यू कैन फाइंड अ बेटर रेट। स्टॉप लॉस सब में ध्यान रखो, जैसे ICICI में 740 का स्टॉप लॉस है, तो जितना 740 के पास मिल जाए उतना बेटर है खरीदने के लिए। सिमिलरली कोटक है, कोटक इज अ बाय, ठीक है, कोटक यू कैन बाय टुमारो डायरेक्टली ओपनिंग पे खरीद सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसका स्टॉप लॉस छोटा है, इसका स्टॉप लॉस है 1997 2000, ठीक है, 2000 रुपये का स्टॉप लॉस डाल के कोटक कैन बी बॉट। ओके, फिर आपका PNB छोड़ दो इसको, RBL bank looks good, but I will buy RBL only once it crosses this red line. Already इस पे trigger लगा हुआ है। RBL bank will buy only once it crosses 220. 220 के ऊपर आता है then we will see. Similarly SBIN ने देखो last week जो low बनाया, इस week जो low बनाया, almost दोनों similar level पे हैं. Okay, but like I said, public sector banks mein I am less interested because all of them has already gone up significantly. So on SBI, for me, SBI will become a buy once it comes down to a level of 470-475. That would be when I'll be looking to buy. Focus mainly on Axis Bank, HDFC Bank, ICICI Bank, Kotak and IndusInd Bank. All these private banks, focus on them more, okay, and look to buy them, ठीक है, नियर देयर स्टॉप लॉसेस। सो एक्सिस बैंक यू लुक टू बाय समवेयर क्लोजर टू 720, ठीक है, ICICI बैंक यू लुक टू बाय समवेयर अराउंड 760, IndusInd बैंक कैन बी बॉट डायरेक्टली बट ओनली बिकॉज आई एम वेटिंग फॉर अ रिवर्सल टू कम, सो आई लुक टू बाय इट समवेयर अराउंड 1036-1040, इट्स ऑलरेडी देयर। Okay, but I am waiting for it to first go down and then come back. Okay, and अगर ऊपर जाता है, then on a close above 1060. If it closes above 1060, then also I look to buy. Okay. फिर Kotak Bank, Kotak again is something which you can buy directly with a stop of 2000. ठीक है? Now ये हो गया हमारा banks, banks के बाद देखते हैं finance, finance में भी अच्छे खासे trades मिल सकते हैं। बजाज फाइनेंस इज अ बाय अगेन। देखो ये आपका, देखो अगर 1-2-3 वेव करेक्शन कंप्लीटेड, नाउ बजाज फाइनेंस इज अ बाय। अब ये देखो एक चीज मैं बता रहा हूँ, ये 1860 पे अगर हम 270 पे अगर बजाज फाइनेंस खरीदते हो सकता है कि इस वीक में ये कुछ ऐसा चार्ट बने।
जैसे ये मीडिया का चार्ट था, ठीक है, लास्ट वीक का अगर चार्ट देखो तो पहले ऊपर गया, वापस ही नीचे आया। सिमिलर चीज हो सकती है आपके बजाज फाइनेंस में, सॉरी फिनसर्व में, ठीक है, ये पहले ऊपर जाए एंड वापस नीचे आ जाए। ओके, सो इफ यू बाय यू हैव टू ट्रेल इट, ओके, बट अनलेस एंड अंटिल बजाज फिनसर्व ब्रेक 17150 लेवल्स, इट्स अ गुड बाय फॉर अ टारगेट ऑफ फिनसर्व विल बी अ टारगेट ऑफ 20,000, ओके, फर्स्ट 19,000 देन 20,000, एंड रिस्क है बड़ा, बट इफ यू हैव द कैपेसिटी आई विल से buy and hold these stocks. All these stocks are screaming buy. बजाज फाइनेंस ने खोला भी नहीं वो टाइम पे. Very good buy. Very closer to the stop loss. Okay, can be bought with this very small stop loss. So Bajaj Finance becomes a much better buy than Finserv because its stop loss is lower. Srinath, can you please mute yourself? Okay, so Bajaj Finance. Bajaj Finance is a better buy than Bajaj Finserv. Why? Because it's just near the stop loss. Okay, so iska stop last week ki discussion ye 7286 jo ka level hai, that's the stop loss on Bajaj Finance. Okay, look to buy this tomorrow at the opening itself. Ye main bhi kal khareed raha hu, theek hai. Chola, oh my god, ab isme thoda decline aane do, look to buy it somewhere around 640. 640 के आसपास Chola will become a buy, okay? Chola will look to buy somewhere around 640. छूट जाता है छोड़ दो, ठीक है? और या तो अगर आप 20 रुपए का स्टॉप लॉस रख सकते हो तो कल खरीद लो, ठीक है? बट मैं नहीं खरीदूंगा क्योंकि मुझे 10 लॉट खरीदना है, मैं 10 लॉट पे 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस नहीं रख सकता, सो आई विल वेट फॉर इट टू फॉल, इफ इट कम्स नियर 640 आई विल बाय, ओके, बट अगेन लुक्स गुड, द ओनली रीजन वाई आई एम नॉट गोना बाय टुमारो क्योंकि वॉल्यूम नहीं है, वॉल्यूम नहीं है और इतना बड़ा कैंडल आया है, सो चांसेस आर देयर इट माइट फर्स्ट कम डाउन बिफोर इट एक्चुअली गोज अप, दैट इज द रीजन आई विल एक्चुअली वेट फॉर इट टू कम नियर 640 एंड देन आई विल बाय, ओके। एचडीएफसी अगेन जस्ट लाइक एचडीएफसी बैंक दिस लुक्स गुड, ओके, कैन बी बॉट विद अ स्टॉप ऑफ 2900, ठीक है, अगेन 100 रुपए का स्टॉप लॉस है, आई गेस 250 का इसका लॉट साइज है, 300 का 30,000 का स्टॉप लॉस है, थोड़ा वेट करो 30,000 के स्टॉप लॉस, या तो 15,000 तक हो जाने दो, ठीक है, और या तो हेज करो 15,000 कम करने के लिए, मतलब कि 3150 3200 का कॉल ऑप्शन जो है वो सेल करो और इसको खरीदो, दैट इज वन वे टू डू, बट अगेन दिस इज अ बाय। एचडीएफसी एएमसी ना not a buy, HDFC Life, ICICI Pru will be buy at 650 levels, okay, so if it comes near 650 then only it has to be bought, okay, 650 पे आता है तो खरीदो, then it becomes a good buy, 650 655 के आसपास you can buy this, now Muthoot guys देखो Muthoot Finance जो है, Muthoot का major business क्या है, anyone? गोल्ड गिरता है तो मुठूत को फायदा होगा कि नुकसान होगा? नुकसान, नुकसान होगा। क्यों? दे आर होल्डिंग मोर गोल्ड विच इज वैल्यूड लेस। वेरी गुड, सो अब देखो इफ यू सी मुठूत, ये जो मूव आया क्यों आया, क्योंकि इफ यू गो एंड सी गोल्ड, हमने स्टार्ट में डिस्कस किया था, दिस वाज गोल्ड का मूव दिस वीक में, यू सी अ स्ट्रांग मूव इन गोल्ड कॉज ऑफ व्हिच वी सॉ अ स्ट्रांग मूव इन Muthoot Finance आल्सो, राइट? नाउ इफ वी आर एक्सपेक्टिंग गोल्ड टू फॉल,
That means this should also fall. Okay. Also, if you see volume, volume is kept on declining. Every up move, if you see, Muthoot's volume has kept on declining, which is also indicating that less and less people are interested in buying this particular stock at such a high valuation. Okay. So Muthoot will be something which I will look to sell. Ab turant jaake sell karunga to upar ka mujhe pata nahi stop loss kahan rakhoge stop loss. There is nothing which is telling me okay this should be a proper show. So what I will do, this is the place where options are important, where options are a better tool. Okay, because I will know exactly how much I am going to lose. राइट जितने का खरीदूंगा उतना ही मैक्स लॉस होगा. तो अब मुथूत में मैं क्या करूंगा, 15 दिन बचे हुए हैं तो मैं क्या करूंगा, 1700 के पास है ना, 1700 का पुट ऑप्शन खरीद कर रख लूंगा, छोड़ दूंगा मैं. ओके सो एट मैक्स मेरा लॉस भी हुआ, जीरो भी हो गया वो, तो जितना मैंने डाला है बस उतना जाएगा. फ्यूचर खरीद में दिक्कत क्या है कि अगर ये ऊपर चलता चला गया तो आई डोंट नो कि कहाँ पर निकलना है, 1800 पर निकलना है कि 1900 पर निकलना है कि 2000 पर निकलना है. दिस इज the type of situation where options are important and where you can actually buy options and trade. So in Muthoot, and only for people who are literally having some patience and have a risk appetite, for them you can go and buy 1700 put option and hold. This is a sell mainly because of gold. Okay, or agar gold continue karta hai upar ka movement, then in that case obviously this call also becomes failed. Okay, and you have to exit that trade. ठीक है, फिर देखते हैं M&M Finance. कुछ नहीं करना है. Shriram Transport is a buy. This one is a buy. Shriram Transport Finance. This one we already am long hai. Already ye call to yahan chal rahi hai 1580 ke aas pass diya tha. Yes. Keep holding this long position guys. Stop loss jaise isme yahi hai aapka 1545 40 stop loss hai. This is also a buy. Okay, so finance sector mein look to buy. Bajaj Finance is a very good buy. Don't miss it. Please buy that. ICICI Pro, if comes somewhere around 650 levels, 660, 650. That's where you buy. HDFC is also a buy. Again, this is something which if it falls by 50 points, do grab it. But one stock which you can buy tomorrow directly is Bajaj Finance. Okay, because stop loss is very small. And expect Bajaj Finance 8000 to minimum ja raha hai. ठीक है, 8000 minimum ja raha hai. और एक Shriram Transport Finance. ये दोनों तो खरीद ही लो finance sector है. बाकी कुछ खरीदो ना कर दो. And Muthoot, like I said, if you have the risk appetite and capital, buy put option of 1700 and hold it. Okay. Ashutosh, Shriram Transport, can you please numbers ek bar thoda please. So this was the call I gave in the group. Already it is there. 1580 pe buy tha, 1540 stop loss. This trade is already running. Okay, but for people who have not yet bought, they can still buy. Okay, ab now people who buy now, unka stop loss bada ho jayega obviously. ओके जो दोज हुए बॉट एट 1580 उनके लिए अच्छा है, उनके लिए 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस था बस. बट यार दिस इज आल्सो अ गुड ट्रेड, यू कैन बाय होल्ड इट फॉर अ टारगेट ऑफ 1750 टू 1800 मिनिमम. ओके चलो, सो ये हो गया हमारा बैंक्स एंड फाइनेंस. अब देखते हैं नेक्स्ट फैक्टर, देखे रियलिटी देखते हैं, रियलिटी इज बेटर.
So guys, DLF is a buy with a stop of 415. Okay, 415 के stop के साथ DLF is a buy. Godrej Property. This is a better buy than DLF. Only why? Because your stop loss becomes small. So 2180 का stop loss डाल के almost 100 point का आपका stop loss है. This is also a prop buy. Iberia is a buy 176 का stop loss डाल के 176 to 180. Okay, this is a zone which you have to keep a stop loss on. And this is also a buy. L&T was a buy last week we gave, but not this week. This week we will not give a buy in that. Oberoi, I'm already in this trade. Oberoi, mein. Okay, US can also buy. Stop loss over aapka 945, 950. Okay. That would be a stop loss, but छोड़ दो ओवरऑल आप लोग छोड़ दे मैंने इसलिए कैश में लिया थोड़ा वोलेटाइल स्टॉक है I'm not suggesting it that way in the green list okay चीनी छोड़ दो काफी बात चुका है see this is what I'm expecting to happen in Godrej and DLF जो आपको यहाँ पे already दिख रहा है प्रेस्टीज में हो चुका है already this is what I'm expecting in this too छोड़ देते हैं शोभा शोभा इज ऑल्सो बाय विद अ स्टॉप ऑफ 855 ओके दिस इज अ बाय विद अ स्टॉप ऑफ 855 के स्टॉप के साथ दिस इज ऑल्सो बाय नाउ जस्ट व्हाई यू थिंक दैट शोभा इज अ गुड बाय व्हाट आई एम फीलिंग इज शोभा देयर माइट बी Because Shobha thoda sa over expensive lag raha hai, that is what my see, over expensive and all those things that depend when it starts talking valuation. Okay, okay, then trading is out of value. Valuation you consider when you are thinking about investing. Okay, because when you invest, then you have to be considerate about the fact: is my company, how is my company valued? If it is very overvalued. Okay, and you invest, then it might happen ki 5 saal baad jab result at that time also it costs its price in the market value is the same. Okay. Mm-hmm. But when you are trading, it's not about valuation. It's about it's about momentum, it's about you know demand what supply. People feel at that particular time. Is the market going to go up? Right now, what I see in Shobha ki volumes are very good and volumes have been picking up, right? Here you see a lot of selling volume, but in spite of that selling volume, the fall has not been much. The whole of the realty sector looks good. Okay. So the tendency of general population or their outlook is very positive towards the realty sector. And that's why I'm thinking yeah, this will be a good buy. And that's why I always say that when 895 pay, 850 is my stop loss. Okay. What I do. I'll not go and buy DLF tomorrow ऐसे ही कल जाके मैं DLF नहीं खरीदूंगा 428 पे okay I'll wait and watch okay because DLF में अगर stop loss देखो तो it is somewhere around 415 मतलब almost 15 point का stop loss है which is around 45,000 per lot right which is too much okay 50,000 का stop loss है per lot doesn't make any sense to buy something with a 50,000 rupees stop loss so I will wait And the moment I see DLF somewhere around 420, 421, and it is a volatile stock, right? So very much possible that that might happen tomorrow or day after tomorrow. And that's when I will buy, not at 428. Okay, but since you are doing webinar today on Sunday, I have to tell you what are the stocks you have to look, which ones you have to buy, and what is their stop loss. Now, when to buy, that is when the risk on that particular stock as per the stated stop loss is within your risk taking capacity. Okay. Similarly, Godrej Property, this is a better buy. I said, why? Because it's already lower. Okay. This is the stop loss on this around 2190 is the stop loss.
दिस इज अ बेटर बाय फॉर मी, 100 रुपए का स्टॉप लॉस है, लॉट साइज उतना बड़ा नहीं है, तो दिस इज अ बेटर बाय, सो आई विल गो एंड बाय दिस टुमारो इटसेल्फ ओपनिंग पे, बट डीएलएफ आई विल वेट. सिमिलरली आईवी रियलिटी आई विल वेट बिकॉज इसका लॉट साइज बड़ा है, तो आई विल वेट कि हाँ भाई ये 189 है, 189 से कम 185, 184, 186 आ जाए, देन आई लुक टू बाय. यार क्लियर? टाइमिंग ऑफ ट्रेड्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये हमारा रियलिटी हो गया. नाउ लेट्स लुक एट ऑटो, एफएमसीजी, आईटी. आईटी से स्टार्ट करते हैं. ऑलमोस्ट ऑल विल बी अ बाय, बट विल हैव टू लुक एट अपॉर्चुनिटीज वेयर वी कैन बाय, लाइक कोफोर्ज इज अ बाय, बट if you buy here the stop loss is here. Just a moment please. So remove it. ek minute, main tumhe number deta hu, likho reference number dekh raha tha main. J7 3560 small में Q, caps में R, J7 caps में था. गोयल को देने में नहीं, उसके लिए पहले एक एप्लीकेशन डालो, क्योंकि 10 करोड़ रुपए तुम्हारे आरटीजीएस ही होंगे ना, एनईएफटी थोड़ी ना कर सकते हैं, तो तुम्हारे अकाउंट में वो मैं कर रहा हूँ तो जा नहीं रहा, वो बाउंस हो जा रहा है, तो एक तुम एप्लीकेशन डाल दो, ठीक है, कल जाओ के अपने बैंक करो, एक दिन का काम है, मॉर्निंग में आप एप्लीकेशन डालो कि मुझे ये इतने पैसे सो एंड सो अकाउंट नंबर से आ रहे हैं, एंड ये टुवर्ड्स लैंड सेल है, डिटेल नहीं डालना, बस ये डाल देना लैंड सेल में कर रहा हूँ, यू डोंट हैव टू पुट कितना एकड़ वेकड़ वो सब नहीं चाहिए बैंक को, बैंक को बस रीजन चाहिए. हाँ बस उतना डालो, मेरे अकाउंट नंबर आपके पास है ही, वो डालो आप, ठीक है, किससे आएंगे वो एक्टिवेट कर दें, फिर मैं डू देन आपको मिल जाएगा. हाँ हाँ ठीक है, ओके. तो मेरे लॉयर से बात कर लो ना, उनसे नंबर है ना उनका आपके पास, बस वो सब करा देंगे, वो आपको फॉर्मेट भी दे देंगे, मैंने ऑलरेडी बोल दिया आप कॉल करो, वो ठीक है, वो तुम्हें फॉर्मेट दे देंगे, उसी फॉर्मेट में लेटर लिख के डाल देना बस, दैट्स इट, एक दिन का काम है, आप सुबह में दोगे शाम तक वो अप्रूव हो जाएगा, आपको मैसेज आ जाएगा, एंड हाँ उसके बाद मैं कर दूंगा. ओके, अरे डोंट वरी, नहीं नहीं एमजी रोड ब्रांच में सब जानते हैं, मुझे टेंशन मत लो, बहुत बड़ा अकाउंट है, कोई दिक्कत नहीं हुई, आप बस जाके बोलो मेरा काम है, वो एक दिन में तय हो जाएगा, बस आप, मैं इसीलिए मैं बोला आप डाल देना मेरे अकाउंट से आपको पैसे आने वाले, ठीक है. चल थैंक यू, थैंक यू. सो गाइस देखो, अब कोफोर्ज इज ऑल्सो बाय, एंड इट्स बाय सिंस क्वाइट लॉन्ग टाइम, लास्ट टू लास्ट वीक से बाय है, लेकिन अब इसमें सीन क्या है कि अब इफ यू बाय नाउ योर स्टॉप लॉस बिकम्स वेरी बिग. ओके सो दिस विल बी समथिंग आई विल लुक टू अवॉइड फॉर दिस वीक. ओके एचसीएल टेक लाइक आई सेड लेट इट कम हियर 1250 के पास, देन वी विल सी व्हाट कैन वी डू. पीपल हु वांट अ क्विक ट्रेड ऑन एचसीएल टेक, दे कैन टेक अ बाय ट्रेड नाउ with a stop of 1145 के stop के साथ SCL Tech को buy किया जा सकता है for a target of 1250. This is one trade I will also take in SCL Tech tomorrow, because this is the only IT stocks which you can find now to buy. Mostly सारे निकल चुके, LTTS last week से buy था, जिनके पास है already पड़ा हुआ continue holding, नया trade नहीं है इसमें. Infi एंट्री में भी अभी नया ट्रेड तुरंत नहीं दूंगा मैं, LTI में भी नहीं है, माइंड ट्री में भी नहीं है, एम्फैसिस तो अभी साइडवेज ही चल रहा है,
नौकरी लुक्स गुड, ओके नौकरी लुक्स गुड, बट नौकरी आई लुक अभी नहीं खरीदूंगा मैं, इसको छोड़ देते हैं अभी, थोड़ा इसमें डिक्लाइन आने दो। लुक टू बाई समवेयर अराउंड 6200, 200 पॉइंट गिरेगा अगर तो इसको खरीदेंगे, तो इस पर ट्रिगर लगा देते हैं। ठीक है अभी नहीं खरीदेंगे। ओ एफ एस एस नथिंग, टीसीएस में ऑलरेडी बाई चल रहा है, अभी मैंने फ्राइडे को भी बोला था वापस खरीदने को, प्लीज एमएस मत करो, टीसीएस पक्की बात है, अगर पैसे है तो लाइक राहुल यू आर आस्किंग ना, इसका नवंबर फ्यूचर खरीदो, दिसंबर फ्यूचर, ठीक है टीसीएस खरीदो दिसंबर फ्यूचर। नवंबर में बैठा हाँ हूं मैं अभी। हाँ तो रखे रहो, और दिसंबर मैंने दिसंबर भी खरीद लो, बिकॉज टीसीएस विल डेफिनेटली गो टू 4000, मतलब कोई रोक ही नहीं सकता, इट्स ओनली अबाउट टाइम। ओके हाँ करेक्शन बहुत हुआ था लास्ट वीक में इसके साथ, तो फिर हुआ। यस यस, बट देन यू सी अगेन इट क्लोज्ड अबव, सी आवर स्टॉप लॉस इज करेक्ट। दिस, जब तक वही है, जब तक हमारे हमने खरीदा कितने पे, 3440 या 3450 पे बाई कॉल वाज गिवन, ठीक है 3440 पॉइंट का स्टॉप लॉस है आपका, ऑलमोस्ट 400-500 पॉइंट का टारगेट है, व्हिच इज लाइक 1:10 1:15 रिस्क रिवॉर्ड, कीप होल्डिंग। बहुत लोग होते तो इसको ओके प्रॉफिट बुक करा चुके होते ऑलरेडी, बिकॉज 40 ऑलरेडी प्रॉफिट दे चुका है, लेकिन आई एम नॉट आस्किंग यू गाइज टू बुक प्रॉफिट, बिकॉज आई रियली एक्सपेक्टेड टू गो टू 4000, आई एम जस्ट वेटिंग फॉर इट टू क्रॉस 3650, एक बार 3650 के ऊपर क्लोजिंग हो जाती है टीसीएस की, 4000 पक्का आ जाएगा, बस वो 3650 आना है बाकी है। टेक महिंद्रा में अभी एंट्री नहीं है, विप्रो, विप्रो इज लुकिंग गुड, विप्रो में लिया जा सकता है एंट्री। विप्रो का 640 का स्टॉप लॉस डाल के एंट्री लिया जा सकता है, सो दिस इज ऑल्सो अ बाय, 20 रुपए का स्टॉप लॉस है, टारगेट विप्रो में वही होगा आपका रिसेंट हाई 680, 700, 720, दैट विल बी द टारगेट। ओके सो ओनली थ्री स्टॉक्स विच दिस वी आर ऑलरेडी इन टीसीएच, सो दिस इज वन स्टॉक आई एम गोइंग टू बाई टुमारो, एचसीएल टेक, विप्रो आई एम नॉट गोना बाई, ओके फॉर मी एचसीएल टेक इज अ बेटर स्टॉक देन विप्रो, सो आई विल एक्चुअली गो एंड बाई एचसीएल टेक एज ऑफ नाउ, mainly because of the correction it has witnessed. Okay, so that makes it a better buy. Also, stop loss is small on HCLTech. Stop loss आपका है around 1143 का, 30 पॉइंट का stop loss है, 30-40 पॉइंट का, which is something very attractive for me. Okay, so this is something I'm gonna buy. Okay, so in IT only HCLTech is what I am going to buy tomorrow. Those who doesn't TCS must buy है. जिसके पास नहीं है प्लीज खरीदो, रखो इसको, ठीक है हमने 3440 पे बाई किया है, ओके स्टॉप लॉस इज 3400, सो इफ यू कैन टेक द रिस्क बाय इट टुमारो, एल्स वेट फॉर इट, जब भी अगर आपको 3440-50 मिलता है तब खरीदो, एंड अगेन विप्रो में 640 का स्टॉप लॉस डाल के यू कैन बाय इट। देन आईटी के बाद आपका देखते हैं ऑटो, लॉन्ग टर्म हो गया ये 6.25, 25, 20 रुपये, दिस इज गुड गाइस, हमारा राजा इज आल्सो बाय, ठीक है 6.75 का आपका स्टॉप लॉस डाल के दिस इज अ बाय, अशोक लेलैंड ऑलरेडी ये बाई कॉल इज रनिंग इन इट, कंटिन्यू टू होल्ड दिस, ठीक है 150 ऑलरेडी बना चुका है ये इसी वीक में, इसमें हम कब से लॉन्ग है 139 पे हमने इसको कॉल दिया था, ओके सो कंटिन्यू होल्डिंग, नया नया एंट्री तो नहीं है इसमें, पीपल हु आर ऑलरेडी देयर फ्रॉम 139 लेवल, कीप होल्डिंग इट फॉर टारगेट ऑफ 160, 170, 200, ओके। अरे एक चीज बता रहा हूँ अशोक लेलैंड के बारे में, अशोक लेलैंड यू गाइस नो हाउ मेनी शेयर्स आई हैव, अशोक लेलैंड इज वन कंपनी जो कि मैं 2015 से खरीद रहा हूँ, हमेशा सिर्फ इसको खरीदता था, अशोक लेलैंड के मेरे पास इस समय 90,000 शेयर है, 90,000 और समथिंग, आई एम नॉट वाह सोल्ड इट, एंड
आई एम गोना बाय कीप बाइंग इट बिकॉज दिस इज अ स्टॉक व्हिच आई बिलीव शुड बी एट अ लेवल ऑफ 500-800 रुपीस. अशोक लेलैंड सबसे ज्यादा मॉडल्स ऑफ ट्रक्स हैं अशोक लेलैंड, मोर देन टाटा, मोर देन एनी अदर कंपनी. द ओनली थिंग व्हिच इज बैड विद दिस कंपनी इज मार्केटिंग. द डे अशोक लेलैंड स्टार्ट्स मार्केटिंग इट्स प्रोडक्ट्स नाइसली, दिस स्टॉक विल रॉकेट टू 600-800. इसके मेरे पास मतलब खरीदता ही रहता हूँ ये स्टॉक ऐसा है. एंड मेरा एवरेज प्राइस भी बहुत अच्छा है, मेरा एवरेज प्राइस समवेयर अराउंड 39-40 रुपीस है बस ऑन दिस. सो गुड प्रॉफिट, आई विल कंटिन्यू टू बाय इन दिस स्टॉक. आई रियली आई एम नॉट गोना एग्जिट इट लेस देन 500 लेवल पे. तो चाहे जितना टाइम लगे, 5 साल लगता है, 10 साल लगता है, देखते हैं. 5 साल से तो अभी है, हो गया ऑलरेडी रखते हुए. वेरी गुड कंपनी दिस इज. एनीवे बजाओ से तो नथिंग एज ऑफ नाउ. बाल कृष्णा नथिंग, भारत फोर्स नथिंग. M&M तो ऑलरेडी इसमें लॉन्ग ट्रेड हमारा चल रहा है, कंटिन्यू करो होल्ड करना. और M&M किस किसने नहीं लिया ये बताओ मुझे, और क्यों नहीं लिया? आशुतोष मैंने नहीं लिया है. नहीं तुम्हारा छोड़ो, तुम्हारा छोड़ो, यू लिव इट, रेस्ट एवरीवन एल्स. किया था, निकाल लिया लास्ट वीक, अच्छा प्रॉफिट बना उसने. तो लेकिन मैंने बोला था ना 1000 तक रखो यार, मैंने 1000 के बाद ही निकालने का. देखो टीवीएस मोटर है, काफी लोगों ने 600 पे खरीद के 620 पे निकाला, कुछ ने 650 पे. मैंने बोला था 800 जाएगा, एंड इट टुक ऑलमोस्ट लेस, आई गेस लेस देन ए मंथ ही लगा है, 816 तक गया. तो यू शुड गेट इन ए गुड स्टॉक ना, कीप होल्डिंग. M&M डेफिनेटली 1000 जाएगा. अस्तो भाई मैंने तो भी एनवन मेरा 50,000 जल्ले प्रॉफिट और मैंने होल्ड किया भी, और मैंने भी इसको हेज किया मैंने 50,000 के प्रॉफिट में. इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता. हाँ तो मुझे कोई रिस्क नहीं था, मुझे तो मजा आ रहा है, तो मैं होल्ड करूंगा. गिरेगा भी तो भी तुम्हारा 50,000 रहेगा ही रहेगा. चलो गुड. सो M&M इज गुड यार, कंटिन्यू होल्डिंग जिन लोगों ने खरीद के रखा है, ठीक है. टाटा मोटर्स इज अ बाय. ओके नाउ लास्ट वीक मैंने बोला था इस वीकेंड तक मैं बताऊंगा. And now it looks good. Tata Motors 500-505 पे है, ठीक है. Stop loss आपका 490 का है, almost 15 point का stop loss है, ठीक है. But this is again a good buy, and Tata Motor again something which can go to 600-650. Okay. So buy this, keep hold of this particular stock also. Few investment में पता नहीं क्या conviction यहाँ था. TVS Motor बहुत सेलिंग भी हुई है इसके टॉप पे, बहुत प्रॉफिट बुकिंग हुई है. एंड दैट इज द रीजन आई सेड कि दिस माइट बी वन स्टॉक जो इस वीक थोड़ा और इसमें प्रॉफिट बुकिंग दिखे, ठीक है. एंड इट कम्स टू अ लेवल ऑफ, इफ इट कम्स टू अ लेवल ऑफ अगेन 670, देन अगेन इट बिकम्स अ बाय. ओके सो मेरा तो ऑलरेडी निकल गया है, आप लोगों में से भी जिन लोगों ने लिया होगा मोस्टली लोगों का निकल ही चुका होगा. अगेन जब ये 670 के आसपास आता है देन विल गिव अ बाय अगेन. 670 680 ओके, पत्थर पे लकीर नहीं है, लेकिन भाई 670-680 वुड बी द रीजन वेयर अगेन आई लुक टू बाय. सो वेट ऑन दिस, ठीक है. सो मेनली न्यू ट्रेड वाइज इफ यू सी ऑलमोस्ट अशोक लेलैंड M&M तो पुराना ही ट्रेड है, ठीक है. नया ट्रेड सिर्फ हमारा राजा में है. ओके सो हमारा राजा वन कैन बाय 696 पे खरीदना है, 676 का स्टॉप लॉस है, 676-675 का. दैट्स द ट्रेड इन ऑटो. ऑटो हो गया, आईटी हो गया, अब क्या बचा? एफएमसीजी. अभी खरीदने कोई फायदा नहीं है, अडानी अडानी पोर्ट ऑलरेडी बाई था, कंटिन्यू करो जिन लोगों ने खरीद के रखा है.
कंटिन्यू होल्डिंग इट. ओके टारगेट इसका अभी भी वही सेम 824 रहेगा. बट यार दिस इज द बाय फ्रॉम लास्ट वीक ओनली, नॉट अ न्यू बाय. बाटा इंडिया आल्सो लास्ट वीक बाय था, अभी भी कंटिन्यू रहेगा, नॉट अ न्यू बाय. बर्जर पेंट छोड़ देते हैं इसको. ब्रिटानिया ब्रिटानिया लुक्स गुड. इसका रिजल्ट कब था? ये वॉल्यूम था हमारा रिजल्ट के बाद. Just stop here as well. So guys, Britannia is about 3600k stop loss ke saath. Okay, buy this one. Volume is good. Dead to after result. Very good trade. Britannia ka target kya hoga? Last आपका हाई जो है देखो क्या है लेवल. फर्स्ट टारगेट तो 3800 हो जाएगा आपका. ठीक है दिस विल बी योर फर्स्ट टारगेट अराउंड 3800. नेक्स्ट टारगेट विल बी 4000. उसके नेक्स्ट हो जाएगा 4140. ठीक है दीज विल बी द थ्री टारगेट्स. Target formula is nothing. Dabur last week say last to last week say continued. We are long in Dabur since 592. Keep holding Dabur. Okay. Expecting it to, if it crosses 630 levels, then I'm expecting it to go to 660. Okay. So let's see. And one more thing, those who have not trailed, please trail it to 596. If it goes below 596, which is last week's low, then in that case, book out. Okay, Dabur is there, then Emami. Emami looks good again. Emami is also a buy, guys. Emami is a buy with a stop of 536. 20 rupees ka stop loss hai. Okay, good buy again. Grazing to hamara portfolio mein hai. देखो तब से चल ही रहा है तो इसको हिंदी होने लगा मिलते हैं. आईटीसी यार आईटीसी भी गाइस देखो लास्ट टू लास्ट वीक बाई बोला था उसके बाद से ऊपर ही गया है. ठीक है अब आईटीसी में भी एक बात मैं बोलना चाहूंगा. इफ यू हैव सम आइडल मनी बाय एंड कीप आईटीसी. 3 years, 2.5, 3 years, द वे कंपनी इज नाउ चेंजिंग. I am expecting ITC to be a 500 rupee company in 3.5-4 years. Okay. So if you have some spare money, lakh rupee hai, dal do. Okay. In fact, cigarette peene wale log to dal hi do. Cigarette mein jo paisa dalte ho, 1 lakh rupee isme dal do. Okay. Jyada return aa jayega. So ITC is a good portfolio stock. Last to last week, some log long hai. I said, yahan pe, waise maine aap log ko mana kiya tha. Buy करने को that's why I'm not yet considering it, but this is a good stock for long term. Okay, for a 500 and काफी सालों से ऐसे ही रहा है. So some people might think ऐसे ही बोल रहा हूँ, but I really believe ITC का time आ गया है. 500-550 तो जाना ही है इसको. आप ठीक है देखते हैं. ठीक है Jubilant Food already long है इसमें. Continue holding the long position, not a new long. Last week से ये long है. Continue holding that. मारिको में इस वीकेंड तक आई कैन गिव यू अ कॉल. बाय मैकडॉयल गाइस विद अ स्टॉप ऑफ 945. ओके 945 के स्टॉप से बाय इट. कीप अ स्टॉप ऑफ 945. बाय मैकडॉयल.
Pidilite भी ऑलरेडी बाई है, कंटिन्यू टू होल्ड फॉर अ टारगेट ऑफ 2500, कंटिन्यू होल्डिंग इट. जबरदस्त ये है ना ट्रेड गाइस. यूपीएल बाय डेफिनेटली, ठीक है. यूपीएल इज अ बाय विद अ स्टॉप ऑफ 740. आई गेस ये ट्रेड मैंने दिया भी था, आई डोंट नो. एनीवे इफ आई हैव नॉट गिवन बाय 740 का स्टॉप डाल के यूपीएल इज अ बाय. आपने कहा था नीचे आएगा तब बाय करेंगे तो वो रुक गए थे. ओके ओके हाँ, तो ये खरीदना है 740 का स्टॉप लॉस डाल के. अच्छा हाँ, ये निकल गया था, रिमेम्बर. करेक्ट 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 भाई भाई, मैं सोचूं मेरे पास भी इसीलिए नहीं पड़ा होगा, मिल गया था वो. तो यूपीएल खरीद लो, अच्छा ट्रेड है, ठीक है. बीबीएल भी ठीक है, लेकिन अभी खरीदना थोड़ा मुश्किल है स्टॉप लॉस की वजह से, ठीक है. सो गाइज देखो, एफएमसीजी में अडानी पोर्ट पुराना ट्रेड है, बाटा इंडिया पुराना ट्रेड, ऑलरेडी प्रॉफिट में दोनों चल रहे हैं. सो पीपल आर होल्डिंग कंटिन्यू. ब्रिटानिया इज अ न्यू ट्रेड, गो अहेड बाय इट. डाबर पुराना ट्रेड है. इमामी इज अ न्यू ट्रेड, बाय इट. ओके, जुबिलेंट पुराना ट्रेड है. मैकडॉवेल न्यू ट्रेड, बाय इट. यूपीएल इज अ न्यू ट्रेड, बाय इट. पिडिलाइट अगेन पुराना ट्रेड है जो कंटिन्यूड है, ठीक है. फॉर मी आई विल गो एंड बाय ब्रिटानिया टुमारो, and I will go and buy UPL, okay, and McDowell. McDowell, UPL and Britannia will be three that I will buy tomorrow. Imami बस इसलिए नहीं खरीदूंगा क्योंकि pedigree उसकी उतनी strong नहीं है. That's the only reason. Technically everything is good with that stock. ठीक है. Now अब सारे फालतू sector बचे. अपार्ट फ्रॉम मीडिया थोड़ा इम्पोर्टेंट है, तो पहले मीडिया देखते हैं, फिर मेटल और फार्मा लास्ट में देखेंगे क्योंकि उसमें वैसे भी ज्यादा कुछ है नहीं करने को, ठीक है. मीडिया देखते हैं, मीडिया में वैसे भी सारे स्टॉक देखने नहीं है. तो डेस्ट टीवी में लास्ट वीक से लॉन्ग, हाँ ये इकलौता आई गेस स्टॉक था, ये और सन टीवी वेर द ओनली टू ग्रीन लिस्ट स्टॉक्स विच डिड नॉट डू वेल. Okay, last week जो ग्रीन लिस्ट थी उसमें एक सन टीवी और एक डिश टीवी, इन दोनों ने बस अच्छा नहीं किया था, ठीक है. डिश टीवी दोज हु हैव ऑलरेडी बॉट इट, ओके, लास्ट वीक कीप होल्डिंग सेम, वही अपना स्टॉप लॉस 16 रुपए का स्टॉप लॉस ला के होल्ड किए रखो. ओके, कीप होल्डिंग दिस एंड स्टिल विल बी अ बाय. जब तक 16 रुपए के ऊपर है तब तक इट्स अ बाय, 16 रुपीज के स्टॉप लॉस के साथ. इसमें कुछ है नहीं यार, अभी मंदी में आप बोल रहे थे 290 के आसपास देने का, नीचे नहीं आया. भाई रील में भी देने का मन नहीं कर रहा भाई. अशोक, व्हाट इज द रीजन रील में वो कंटीन्यूअसली डाउन जा रहा है? नॉट दैट, यू सी अ लॉट ऑफ विक्स ऑन द टॉप साइड, हर बार 330 पे सेलिंग सेलिंग सेलिंग, यू नो, सेलिंग सेलिंग, सो देन देयर इज नो पॉइंट नाउ बाइंग. ऊपर बार बार सेलिंग हो रही है, सो इट्स बेटर. एंड यहाँ पे वैसे ही उसी तरीके से नीचे बाइंग बाइंग बाइंग, दैट्स व्हाई सेड कि जब भी 290 के आसपास आएगा खरीदेंगे, एंड भी जब भी 320-325 जाता है फिर सेल कर देंगे. तो मीडिया में सिर्फ डिश टीवी है लेने लायक, अभी सन टीवी भी है बट लेट्स लीव इट. अब देखते हैं मेटल और फार्मा, देख लेते हैं फार्मा और मैं कुछ नहीं मिलने वाला है. अपोलो में ऑलरेडी लॉन्ग है, कीप होल्डिंग. ओके, देखो अपोलो में क्या सही पैसा बनाया, एंड दिस विल गो लाइक आई सेड, ये सब ट्रेड्स ना एकदम कॉन्फिडेंस के साथ जो बोलता हूँ, ये 5000 रुपये जाएगा ही जाएगा. तो कंटिन्यू होल्डिंग दोज हैव बॉट इट, और वो बायोकॉन कैडिला सिप्ला, सिप्ला आल्सो कंटिन्यू होल्डिंग लास्ट वीक से है, ये ट्रेड चल रहा
कंटिन्यू होल्डिंग दिस अगेन सप्लाई समथिंग आई एम एक्सपेक्टिंग 980 तक जाने का दिस अब दिस का देखो करेक्शन हो गया कंप्लीट सो दिस कैन आल्सो बी बॉट नाउ ठीक है 4830 के आसपास है ना कितना 4843 है ना कैन बी बॉट विद अ स्टॉप ऑफ 4700 सो दिस विल बी अ बाय लुपिन बहुत बढ़िया गिरने वाला पैटर्न बना रहा है लुपिन का ये जो पैटर्न है देख के इसलिए बता देता हूँ मोस्टली दिस शुड रिजॉल्व ऑन द डाउन साइड ओके जस्ट फॉर नॉलेज सेक्स आई एम नॉट गिविंग अ कॉल हियर बट यार दिस शुड व्हाट शुड हैपन इन लुपिन Sun Pharma is a buy guys, buy Sun Pharma with last week low as the SL 783-784 ka stop loss dal ke khareed lo tournament so dekho is week ke liye do jo calls hain naye Apollo is already running supply is already running from last week Apollo is already given massive return this week two new calls in Pharma will be in Sun and Divid ओके सन फार्मा दिवीज लैब दो स्टॉक्स हैं जो आप खरीद सकते हो बेटर स्टॉक इज सन फार्मा आई विल बाय सन फार्मा ओके बेटर रिस्क रिवॉर्ड इज इन दिवीज लैब सो इफ यू डोंट यू कांट रिस्क मच देन दिस इज वेयर यू कैन बी ओके नाउ दिवीज में एक्चुअली वोलेटिलिटी बहुत रहती है अब ले सकते हो तो उसमें रिटर्न भी अच्छा आता है लेकिन रिस्क भी बहुत है हां मतलब उसमें आपको पेशेंस चाहिए थोड़ा एक दो हेज करके ले सकते हैं कि नहीं हाँ हेज करके ले सकते हो हेज तो करना ही चाहिए ऐसे जब स्टॉक हो जब डर लग रहा हो तो बेटर है हेज कर लो ताकि वो 5-10 रुपए के चक्कर में ना पैंट उतरे राइट ओके अडानी ये एंटरप्राइज तो बहुत सीरियसली मूव कर रहा है वॉल्यूम नहीं है ना ये तो पूरा लास्ट वीक चेंज आई थिंक अपसाइड ही था See, when there is no volume and the movement is so big, that means this is driven stuff, operator driven, the price is not okay. Yeah, because the volume, price कैसे बढ़ता है? Price तो simple सा price एक reflection simple सा ये होता है कि मैंने इतने में बेचने को डाला उस पर किसी ने खरीद लिया तो वो price हो गया simple right अब होता क्या है कि दो तरीके से वो काम हो सकता है एक तो होता है कि बहुत ज्यादा क्वांटिटी है खरीदने वाले की ठीक है तो उसने सभी कुछ खरीद लिया ठीक है एंड वो खरीदता ही जा रहा है इसलिए प्राइस मूव होता जा रहा है ठीक है सो दैट यू विल सी इन वॉल्यूम बार एंड द वॉल्यूम इज हाई एंड दैट विल गिव यू कॉन्फिडेंस बिकॉज दैट मीन्स कि बहुत सारे लोग मिलकर खरीद रहे हैं राइट लेकिन जब ऐसा होता है कि जब प्राइस बहुत मूव हो गया वॉल्यूम नहीं वो क्यों होता है कि क्या हुआ कि एक बंदा है मान लो आपका 1570 पे बेच रहा है एक बंदा 75 पे बेच रहा है एक बंदा 80 पे बेच रहा है एक बंदा 90 पे लाइक वॉल्यूम बहुत लो है अब मैं आया मैंने चार लॉट डाल दिए मार्केट पे प्राइस हो गया 1590 राइट ऑर्डर एक्सिक्यूट हुए चार ही चार लॉट का बस चेंज हुआ है बट प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ गया राइट सो दीज थिंग्स आर ऑपरेटर ड्रिवन पीपल सी अरे अच्छा इतने लोग हैं बहुत कम लोग हैं तो चलो ठीक है तो थोड़ा सा भी खरीदेंगे तो प्राइस बहुत बढ़ जाएगा एंड दैट हैपेंस सो सच मूव्स शुड नॉट बी टेकन सीरियसली दे आर मूव्स टू जस्ट ट्रैप पीपल ओके तो अभी अडानी छोड़ दो यहाँ पे इसमें हम ऑलरेडी लॉन्ग थे कंटिन्यू होल्डिंग इट कुछ नहीं तो काफी अच्छा चार्ट है देखो तो ऊपर से नीचे आया फिर यहाँ नीचे टॉप बॉटम बनाया व्हिच इज हायर देन प्रीवियस बॉटम फिर एक हायर टॉप हायर बॉटम वेरी गुड चार्ट इट इज इसे पोजीशन ले सकते कल मैं चार्ट इसको एनालाइज कर रहा था मैं तो थोड़ा इसमें ऑलरेडी पोजीशन है ना मैंने बोला था इसका स्टॉप लॉस 163 रखो जो सिस्टम में रखो 163 अपना स्टॉप लॉस दैट्स इट कीप होल्डिंग जब तक 163 के ऊपर है
तब तक कोई दिक्कत नहीं है। ओके 163 का स्टॉप लॉस है, रखे रहो। अगेन दिस इज समथिंग व्हिच आई एम एक्सपेक्टिंग 176 तक, 180 तो मिनिमम इस वीक इस मंथ में जाएगा, और अगर 180 तक चला जाता है तो अगले महीने में तो पक्का 200। सारे सेक्टर एक साथ नहीं मूव करते ना, अभी मेटल्स आराम कर रहे हैं तो अभी बाकी इस पे है। हाँ वो कोल इंडिया में अभी एंट्री ले तो चलेगा क्या? ऑब्वियसली यू कैन टेक 163 स्टॉप लॉस है, स्टिल देयर, वी हैव बॉट एट 165 166 ऑन, तो एक ही रुपए तो बढ़ा है वैसे वहां से। ओके एंड आई विल गो इंस्टेंट। जिंदल स्टील वॉज अनदर स्टॉक इन ग्रीन लिस्ट, जिसने परफॉर्म नहीं किया था, तीसरा स्टॉक, तीन स्टॉक आउट ऑफ ऑल द स्टॉक सजेस्टेड, दिस थ्री स्टॉक्स देन परफॉर्म, जिंदल, वेस्ट टीवी, सन टीवी। मेरा बोल रहे थे 410 के आसपास जाएगा तो उसके बाद फिर स्टार्ट इसको देखेंगे, लेकिन वो रुका नहीं ना, वो नीचे चला गया ना उसके बाद, दाल में काफी कुछ नुकसान हुआ था। मोइल इज एक्चुअली गुड, अगेन मोइल इज समथिंग विच इज गुड, 168 का स्टॉप लॉस अगर रखे इंसान, सो दिस इज गुड फॉर बाइंग, बट आई विल नॉट बाय, ओके आई एम जस्ट टेलिंग यू इट्स अ गुड बाय, बट आई एम नॉट गोना बाय मोइल, मेरा ऑलरेडी कोल इंडिया में ट्रेड है, आई एम गोना फोकस ऑन दैट ओनली। नेशनल एल्युमिनियम में भी अभी स्पीक नहीं देते हैं, देखते हैं मिड वीक में कुछ मिलेगा तो बताता हूं, अभी तो फिलहाल। सो भाई एनएनडीसी में मुझे एक चीज पूछनी थी, बताओ। इस पे मैंने पोजीशन बनाई थी तो मैंने हेज भी कर लिया था, तो अभी तो ब्रेक इवन पे है पूरा पोजीशन मेरा। तो रखे रहो ब्रेक इवन पे, तो देखो स्टॉप लॉस अब यही है कि अगर तुमने फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में लिया तो भाई देखो 17,500 का लॉट साइज है, ठीक है, स्टॉप लॉस है 98, ओके, मतलब स्टिल भाई कि 51,000 का स्टॉप लॉस है। जैसे मैं कल आईसीडी से रिजल्ट आया था तो उसका इंपैक्ट पड़ेगा, वही मैं पूछ रहा था। किसका रिजल्ट आया था? एनएमडीसी का जैसे रिजल्ट आया है। अच्छा क्या देखने को तो रिजल्ट का इंपैक्ट होता ही है भाई, क्यों नंबर सच्चे हैं, लेकिन इस पे उधर मतलब नहीं है रिजल्ट कैसा, इस पे रिजल्ट का इंपैक्ट जो भी होगा मोस्टली पॉजिटिव ही होगा, ठीक है, ऑलरेडी गिर गया है ना, तब रिजल्ट चाहे जैसा भी है, ठीक है, शुड गो ओके, रनिंग है इनफैक्ट, मतलब जिसको खरीदना है 98 पे स्टॉप डाल के खरीद सकता है, बट क्योंकि इसका साइज बड़ा है दैट्स व्हाई आई एम नॉट गिविंग एज ऑफ नाउ दिस कॉल। हां तभी मैंने हेज भी किया था, लॉट साइज और बड़ा इसका 17,000 क्वांटिटी है, बट इसमें क्या पैसे बने थे यार, मतलब एनएमडीसी में तो जो पैसे बने हैं सही जगह मिल जाए तो बहुत अच्छा है। एक बार टाटा स्टील देखना, बिकॉज़ मैं लास्ट टाइम ही बोला था रिजल्ट बहुत फैबुलस आया था, लग रहा है कुछ अभी इसमें कुछ आया नहीं है मूवमेंट या ऑलरेडी कैप्चर्ड था मूवमेंट? फिलहाल तो नहीं यार, अभी तो देखो सेलिंग ही है व्हिच हैज एक्सेंचुएटेड ऑन। सो मुझे एक चीज और पूछी थी, जैसे एनएमडीसी और टाटा स्टील का सेम रिजल्ट आया था तो मैंने एक चीज नोटिस की, तो नेक्स्ट डे एकदम सेलिंग क्यों आ गई स्टॉक्स में, ये मुझे समझना था। नेक्स्ट डे निफ्टी गिरा हुआ ना? नहीं निफ्टी तो बड़ा था निफ्टी, लेकिन इसमें ये वॉल्यूम नहीं था, पहले गिरा ना। हां तो वही पहले गिरा ना, वो तो जस्ट टू रिमूव पीपल, ठीक है। देखो रिजल्ट का जो इंपैक्ट, लाइक आई सेड ना, अगर स्टॉक रिजल्ट से पहले बहुत मूव किया, ठीक है, तो चाहे रिजल्ट अच्छा है या बुरा है वो गिरेगा ही, ठीक है। अगर स्टॉक रिजल्ट के पहले खूब गिर गया तो चाहे रिजल्ट अच्छा है या बुरा है वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, दिस इज ट्रू 90% ऑफ टाइम। 10% ऑफ टाइम में भी ऐसा होगा ना कि अगर स्टॉक अच्छा मूव कर रहा है, बहुत मूव कर चुका है, रिजल्ट के बाद भी कंटिन्यू करे मूव करना, ठीक है, वो तभी होता है जब रिजल्ट इज वेरी वेरी गुड, ठीक है। नहीं तो नॉर्मली
चाहे जो भी हो, इट्स जस्ट लाइक कि रिजल्ट के बाद स्टॉक का जो मूवमेंट होता है, इफ इट हैज फॉलन अ लॉट इट विल मूव अप, इफ इट हैज इंक्रीज अ लॉट इट विल फॉल. इट्स ऑलमोस्ट उल्टा. ठीक है, दैट्स द 90% ऑफ टाइम. कोई उठा के देख लेना. ठीक है, सो ये गाइस हमारे सारे स्टॉक्स हो गए. अब कुछ और स्टॉक्स देख लेते हैं विच आर आउटसाइड ऑल दीज सेक्टर्स. केमिकल एंड ऑल सेक्टर्स जैसे आरती वरती, आरती में कुछ नहीं है. देखो सीमेंट सेक्टर एक्चुअली बहुत अच्छा दिख रहा है, बट रिस्क रिवॉर्ड टाइप्स अच्छा नहीं दिख रहा है, इसलिए मैं इसमें कॉल नहीं दे रहा हूँ. बहुत मूवमेंट हुआ लास्ट वीक में, अल्ट्रासेक, जेके सीमेंट पागलों की तरह भागे थे. भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में ऑलरेडी लास्ट वीक से लॉन्ग था, कंटिन्यू टू होल्ड इट. बीपीसीएल, कैन बैंक, कैन बैंक में भी देखो अभी ये शुरू हो जाएगा इनका गिरना. देखते हैं इसको मैं थोड़ा गुजरात गैस अच्छा है गाइस. गुजरात गैस इज अ बाय विथ अ स्टॉप ऑफ 610. ओके, 610 के स्टॉप के साथ गुजरात गैस इज अ बाय. लुक टू बाय इट इफ इट कम्स डाउन समवेयर नियर 640-650 ना, दैट्स वेयर यू शुड लुक टू बाय फॉर अ टारगेट ऑफ 750. एंड पेट्रोल एनजीएल, आईजीएल एनजीएल के भी मूव करने का टाइम तो आ गया है, काफी टाइम हो गया इसका. हम अभी चलते हैं इंडिगो में, ऑलरेडी लॉन्ग ट्रेड चल रहा है, कंटिन्यू होल्डिंग इट. आईओसी में भी लॉन्ग ट्रेड लास्ट वीक ही दिया था, काफी अच्छे पैसे बने. 135 से 140 गया, ये नीचे आया, ट्रेडिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ, इससे एग्जिट हो चुके हैं. अभी फिलहाल इसमें कोई ट्रेड नहीं है मोस्टली. क्यों? क्योंकि ऑयल आई एम एक्सपेक्टिंग साइडवेज टू डाउन, आईओसी विल आल्सो बी समथिंग व्हिच विल गो डाउन और साइडवेज. सो इसमें अब कोई ट्रेड नहीं है. लास्ट वीक ये बाय था और रिटर्न भी आया. वाओ है सिटी सिलेक्ट स्मार्ट. Manappuram very similar to Muthoot Finance, should start falling now. IGL, MGL, others and Sumi में buy call था, continue रहेगा वो buy call. Okay, नया trade इधर नहीं है क्या कुछ? NTPC looks good. So guys, NTPC is a new trade, 134 का stop loss डाल के this can be bought. Okay, last week का जो low है वही आपका stop हो जाएगा. 134 का stop loss डाल लो. Repco for a target of 142-145 and then above it 150-160. Electronic, nothing, Pfizer. Reliance भी positive दिख रहा है, मतलब निफ्टी तो पक्का ही भागने वाली है. रिलायंस में देखिए कहीं एंट्री है क्या अच्छी. ये भी बहुत मैनेज स्टॉक है, मन ही नहीं करता इसमें मेरे को ट्रेड करने के, इसलिए छोड़ो.
ये रखा हुआ है सर अभी टाटा केमिकल्स उधर रखा सारे मैं देख रहा हूँ सेलिंग के लिए अच्छा दिख रहा है So guys, SRF is a sell. Okay, but try to sell it closer because if everything goes up, this will also go up before falling. Okay, so look to sell it only somewhere closer to the stop of 22, 30, 34, 40 jo stop hai. So put a trigger around 2200. 2200 ke aaspaas hai, 20 rupees ka stop dal ke khareedne ka, bechne ka isko. So this is a sell. Okay, SRF will be a sell. टाटा केमिकल कंटिन्यू होल्डिंग टारगेट 1000 रुपए इंटैक्ट टाटा पावर कंटिन्यू होल्डिंग टाटा केमिकल टाटा के सारे स्टॉक अच्छे हैं अभी करंट पावर ट्रेंड देन दैट्स इट गाइस फॉर डन फॉर द डे ठीक है इसमें से ये सब तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ट्रेड्स हैं न्यू ट्रेड इज ऑन एनटीपीसी NTPC one can buy 134 का stop डाल के ठीक है बाकी ये सब DLCL ये सब पुराने trade है ठीक है similarly finance में Shriram Transport पुराना ही trade है Muthoot Life Asset put option खरीद सकते हो ICICI proof conditional Bajaj Finance definitely ले लेना इस week options में buying करेंगे हम लोग bank Nifty में ठीक है अच्छा पैसा इसमें बनेगा इस पर Let's focus on that. And guys, जिन लोगों ने subscription लिया था, by site, वो लोग को वैसे भी site पे video मिल जाएगी, अभी जो हमने webinar किया. Rest people, please अपना email address, YouTube वाला भी ping कर देना group पे. सिर्फ जिन्होंने UPI ID से payment किया उनके लिए. तो उनको मैं YouTube पे available करा दूंगा videos. Okay? Thank you everyone. Thanks for the day. Enjoy. Thank you, sir. Thank you, sir. Goodbye, sir. Thanks, everyone. Thanks. Bye.